आज ये बच्चे मेरे पास मरी हुई फिश लेकर आए और कहने लगे भाई इसको जिंदा कर दो। मैंने इनसे कहा भाई मैं इसको जिंदा नहीं कर सकता, तो ये वापस चले गए। इनके जाने के बाद मैं आ गया घर में अपना न्यू टैंक सेट करने। सबसे पहले मैंने इसकी अनपैकिंग करी, उसके बाद मैंने इसमें ग्रेवल वगैरह सेट की, फिर मैंने इसको इसकी जगह पर रख दिया और ये काफी ज्यादा भारी है। अब इसको अच्छे से डेकोरेट करना है, जो कि लगभग कर दिया। डेकोरेशन करने के बाद मैंने इसमें पानी भरा और ये टैंक थोड़ा बड़ा है तो इसमें मैंने फिल्टर भी बड़ा लगाया है। सब कुछ कंप्लीट होने के बाद ये कुछ ऐसा नजर आ रहा है। इसकी फुल वीडियो मैंने अपने चैनल पर डाल